मैम ये देखिए। यस सर, वॉशिंग मशीन्स। इन्हें दिखाइए, कपड़े वपड़े धोना तो इनका डिपार्टमेंट है। ओके, यस मैम। Do you have a unisex washing machine? यूनिसेक्स। आद्या, हर मशीन लेडीज और जेंट्स दोनों के कपड़े धो सकती है। हाँ, पर मुझे ऐसी मशीन चाहिए जिसे चलाना सिर्फ लेडीज का डिपार्टमेंट ना हो। सो मैम, आप सर को दिखाइए लॉयड वॉशिंग मशीन्स with UV-Tron technology, inverter technology, an easy swipe touch panel and यानी वॉशिंग इतनी इजी कि सर भी कपड़े धो सकते हैं। You swipe and it starts. You swipe and it stops. Lloyd, खुशियों की गारंटी।